हेलो अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मोहम्मद मंसूर फ्रॉम कैपिटल ग्रुप ऑफ कंपनीज। और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं विडवाई ब्रांड की लाइटिंग केबल है जी। ये आपका इसके मॉडल नंबर की बात करें तो वो CB411 है। और इसकी क्वालिटी की बात करें तो इस केबल की क्वालिटी जो है वो बहुत ही अमेजिंग क्वालिटी की है। बाकी जो है साइड पे जो है वो आपको कुछ वार्निंग्स जो है वो प्रोवाइड की गई हैं, वार्निंग्स का बताया गया है। और पीछे की तरफ जो है वो आपको कुछ मज़ीद जो है स्पेसिफिकेशंस प्रोवाइड की गई हैं प्रोडक्ट की। तो हम इसको ओपन कर लेते हैं और देख लेते हैं किस तरह का जो है प्रोडक्ट प्रोवाइड किया गया है। सो बॉक्स ओपन करते ही आपको सिर्फ एक लाइटनिंग केबल प्रोवाइड की गई है, बाकी मैनुअल वगैरह जो है वो कुछ नहीं देखने को मिलता। तो इसको ओपन कर लेते हैं, इसके ऊपर से रबर उतार लेते हैं। इस केबल की लेंथ की बात करें तो वो तकरीबन मेरे ख्याल से इसके पीछे बॉक्स में भी लिखी हुई है 1 मीटर की जो है वो आपको लेंथ प्रोवाइड की गई है। और आउटपुट भी जो है वो इसमें आपको मेंशन किया गया है कि ये मैक्स 2 एम्पेयर के आउटपुट जो है वो आपको प्रोवाइड कर सकती है। ठीक है जी। और केबल की क्वालिटी जो है वो आप देखें बहुत ही अमेजिंग क्वालिटी की जो है केबल है, बहुत ही एक नाइस फिनिशिंग वाली केबल है। तो ये आपके बाकी सारे एप्पल प्रोडक्ट्स जिसमें भी आपको लाइटनिंग पोर्ट जो है मिलता है उसमें बआसानी लग जाती है और डेटा ट्रांसफ़र वगैरह में भी जो है कोई इशू आपको नहीं आता। सो आज ही ऑर्डर करें, अवेलेबल है कैपिटल ग्रुप ऑफ कंपनीज़ में। अल्लाह हाफिज़।